अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक। और मैं आ गई हूँ किचन में। जैसे कि आज मैं बना रही हूँ नाश्ता। हाँ, नाश्ता टाइम, ब्रेकफास्ट टाइम। और अभी ना तेल हो गया है बहुत ज़्यादा गर्म। अभी इसको निकाल लेती हूँ मैं एक। तो गाइस, जैसे कि मैं कर रही हूँ नाश्ता। हाफ फ्राई एग। आज मेरा बहुत मन हो रहा था, मतलब मन तो हो रहा नहीं था, ये रखा हुआ था ब्रेड और आमलेट, सॉरी आमलेट बोली, अंडा। तो मैं सोच रही इसका ये बना के खा लूँ। ये 2 दिन से ना मेरा चाय वाय वगैरह पीने का मन नहीं हो रहा है, पता नहीं क्यों। चलो मैं करती हूँ इंजॉय ब्रेकफास्ट। हेलो गाइस, गर्मा गर्म। मोइस को देखेंगे, मोइस को देख रहा है। मोइस नहीं दिखाऊंगी, पता है क्यों? बहुत पसारा पड़ा है। मोइस कम है, पसारा ज़्यादा है। पहले सब समेट लूँ, उसके बाद पसारों में, इतने पसारों में मोर जितनों से दिखेगा भी नहीं। तुमको भी खाना है? अरे बाप रे, आ रहा आ रहा आ रहा आ रहा। खाओ। होता है ये भी, बच्चे छोटे रहेंगे तो होता है, बच्चे जब बड़े हो जाते तो नहीं होता है। अच्छा मामू, हम मोइस का ना पैंटी हो गया। अक्सर माँ के खाने के टाइम ही होता है। अभी उसने सुसु कर दिया है, लीकेज हो गया, मतलब डायपर है, पता नहीं सुसु करा है, पॉटी करा है, लीकेज हो रहा है। अक्सर माँ के खाने के टाइम ही होता है, बच्चों को सुसु पॉटी आना ही। सुसु कर रहा है। मम्मा जब भी खाना खाने बैठते सुसु करता है। तो मैं जैसा कि बता दूं कि मेरा मोइस बीच बीच में बातें कर रहा है, वो भी पता नहीं अपनी भाषा में क्या बोल रहा है। मम्मा तुम क्यों खा रहे हैं? मैंने सुसु करा, वो पहले साफ करो। हो गया, लास्ट बाइट है। अब जाके सीधा मोइस का सुसु पट्टी साफ करेंगे, है ना? सुसु पट्टी, सुसु पट्टी। तो गाइस, जैसे कि आप लोग देख सकते हो गई है दोपहर और मैं आ गई हूँ किचन में। और मैं फटाफट से बना रही हूँ दाल और राइस। राइस मेरा बन चुका है, स्टीम राइस। और मैं यहाँ बना रही थी दाल, क्योंकि मेरे घर में ना सबसे ज़्यादा दाल चावल बच्चे ज़्यादा पसंद करते हैं। दाल चावल, घी खिचड़ी, भुर्जी, भाजी, रोटी। ज़्यादातर मेरे घर में ना वेज पसंद करते हैं। जैसे कि आप लोगों को पता है, मेरे हस्बैंड ज़्यादातर बाहर खाना खाते हैं, तो वो ज़्यादातर बाहर नॉन वेज ही खाते हैं, मतलब नॉन वेज ही खाना खाते हैं। तो उनको ऐसा है कि जब वो घर पर आए तो उनको दाल चावल चाहिए, या तो भाजी रोटी चाहिए। और उनका फेवरेट भी है। अब बच्चों का भी मेरे वैसे ही, मतलब फेवरेट है बच्चों का भी। वो लोगों को ना ज़्यादातर दाल राइस भाजी रोटी वेज वगैरह ही ज़्यादा पसंद आता है। रिदा थोड़ा बहुत नॉनवेज खा लेती है, बट घर में ज़्यादातर वेज पसंद आता है। तो ये देखो, मेरी बन गई है दाल और राइस, रेडी हो गया। 2000 years later. तो ये देखो गाइस,
और अभी हो गई है शाम। हम लोग दोपहर का खाना वाना खाकर थोड़ा नैप टाइम ले लिए थे, सो गए थे सब लोग। बच्चे भी एज इफ बहुत थक जाते हैं जब भी स्कूल से आते हैं, उसके बाद में वो लोग सो रहे थे। तो मैं लोग को 2 दिन से बोल रही थी कि मैं ना तुम लोग को भजिए बना के खिलाऊँगी, भजिए बना के खिलाऊँगी। तो फिर मैं बना नहीं पा रही थी क्योंकि 2-3 दिन से मैं इसके पीछे ही थोड़ा बहुत उसी सर्दी खांसी में बिज़ी थी। तो फिर मैंने ना क्या करी, अचानक में जब मेरी आँख खुली शाम को 5 बजे, तो मैं आ गई किचन में और मैं वो लोग के लिए बनाने लग गई भजिए। मैंने वो लोग के लिए सरप्राइज़ दी, वो लोग सो रहे थे तो मैं चुपचाप से आके एक तरफ में चाय चढ़ा दी और एक तरफ में भजिए बना दी। कांदे की भजिए झटपट बना दी, ज़्यादा मिर्ची नहीं, कांदा, थोड़ी हरी मिर्ची और थोड़ी कोतमीर, नमक डालकर मैंने फटाफट से भजिया रेडी कर दी थी वो लोग के लिए, ताकि नाश्ते में खा के खुश हो जाए। उसके बाद बच्चे लोग चले गए थे ट्यूशन। सलीम, सलीम, सुबह रात में क्या खिलाती हूँ मैं आप लोगों को बताऊंगी। जैसे कि मेरी मोइस को सर्दी हो गई है, कोल्ड ये हो गया, तो मैं उसको ना क्या खिलाती हूँ मैं आप लोगों को बताती हूँ। तो ये ना ये पत्थर है, तो ये पत्थर को मैं, जैसे गुट्टी का पत्थर बोलते हैं इसको, तो ये पत्थर को ना मैंने
अच्छे से साफ़ कर ली हूँ, अच्छे से धो ली हूँ। उसके बाद ये ली हूँ मैंने शहद, वरना मैं नॉर्मल जब देती हूँ तब मैं उसको मिल्क में देती हूँ, या तो बच्चे को फार्मूला मिल्क में दे सकते हो या तो फिर ब्रेस्ट फीडिंग मिल्क में दे सकते हो। तो ये मैं ली हूँ शहद, और इसको ना थोड़ा सी जायफल को थोड़ा सी घस लेती हूँ। अभी ये एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होते हैं इसके अंदर, और ये आयुर्वेदिक नुस्खा है हमारी दादियों का, नानियों का, तो जैसे कि बहुत यूज़फुल होता है। इसको थोड़ा घस लेंगे अच्छे से, हाँ, इसको थोड़ा सी अच्छे से घस लेंगे। और ये मैं ना मेरे तीनों बच्चों को मैंने घुट्टी घस के पिलाई हूँ, और इससे ना बच्चों के इम्यून सिस्टम बहुत अच्छा रहता है। तो ये होता है फ़ायदा कि इससे ना इम्यून सिस्टम अच्छा होता है। बार बार बच्चों को सर्दी ज़ुकाम खांसी कफ कोल्ड नहीं होता है। इम्यून सिस्टम बच्चों का स्ट्रॉन्ग बना होता है, क्योंकि बच्चे कैसे छोटे जल्दी उन लोगों को इन्फेक्शन लगने के चांसेस होते हैं, और बार बार दवाखाना भागो, ये ना हो नहीं रहा, बार बार दवाखाना भागो, ज़रा बार बार दवाखाना भागते रहो। अभी और थोड़ा सी ले लेंगे। और ये अखरोट है मेरे पास में, जैसे कि अभी आया है, तो ये भी थोड़ा सी घस के पिला दूँगी। इसमें बादाम और खजूर भी डालते हैं, मगर अभी वो मैं फ़िलहाल नहीं डालूँगी, थोड़ा सी सिर्फ अखरोट डालूँगी, वरना मैं इसके अंदर ना बादाम भी डालती हूँ, और वो सूखा खजूर होता है ना, छुआरे, वो भी डालती हूँ। ऐसा लगता है बच्चों को जो बचपन से दिया जाता है ना, तो आगे चल के भी बच्चों के लिए बहुत काम आता है। बच्चों का ना हमेशा इम्यून सिस्टम स्ट्रॉन्ग रहता है। हाँ, जैसे कि नॉर्मल जब कोल्ड फीवर फ्लू चलता रहता है तभी तो सभी को होता है वो, तो इसमें कोई नई बात नहीं होती है जब ज़्यादा मेजर वायरल चलता है तब, लेकिन मोस्टली ये प्रोटेक्ट करता है। ऐसे भी ना ज़ारा की टीचर भी हमेशा मुझे ऐसे बोलते हैं, ज़ारा की मम्मी आप है ना मोइस को ना वो पिलाया करो, शहद में खजूर जायफल घस के पिलाया करो, एकदम स्मार्ट और हेल्दी हो जाएगा बच्चा, उसका इम्यून सिस्टम भी स्ट्रॉन्ग रहेगा। तो बोली हाँ टीचर मैं पिलाती हूँ। हाँ, इसी टीचर बोलते हैं मुझे, ज़ारा बोलते आप इसको खजूर घस के पिलाया करो, शहद में जायफल घस के, मोइस को बादाम। इनकी टीचर क्यों बोलते हैं मेरे को पता चल गया, बताओ क्यों? क्योंकि मोइस मेरे पास आए और रीता की तरफ स्मार्ट रहे। जैसे कि मैं ना टीचर जैसे बोलते ना, मैं जब भी पहले मैं बताओ कहाँ से पढ़ी हूँ। हाँ बस अभी मेरे को मैं सीनियर से। हाँ। गाइस जैसे कि आप देख सकते हो, ये ना नाना ने ना सेब लाए थे, ये ना एकदम फुटबॉल की जैसे छोटे वाले सेब ना मीठे होते ज़्यादा। मैंने ये वाला ना खाई थी, मतलब कल रात में, कल नाना ने मिठाई खिलाई थी, वो खाई थी, और ये मेरे को मिला इसमें से एक और है, तो ये अब मैं कश्मीर से। जैसे कि ये जो अखरोट है ना, मेरे नाना ने उसको दांत से तोड़ दिया, मैं दांत से तोड़ी दांत तोड़ दिया। मम्मी दीदी मेरा भी तोड़ दो ना। के नाना मेरे अब्बा के दांत से तोड़ते ना अखरोट, मैं नहीं तोड़ सकती, ऐसे मेरे दांतों में दर्द है। तो गाइस जैसे कि हम लोग गए थे लेने के लिए, हम लोग को नहीं मिला इसके नाप का। अभी हम लोग कल जाएंगे लेने के लिए, अब पता नहीं वहाँ पे देते नहीं देते क्या करते, मिला नहीं मिला। टीचर से बात कर गया होंगी। इसका पैर का बहुत रोड, इसका पैर का साइज़ का कुछ भी चप्पल नहीं मिलता, सैंडल नहीं मिलता, शूज़ नहीं मिलता। एक का ज़रूरत से ज़्यादा बड़ा है और एक का ज़रूरत से ज़्यादा छोटा है, जैसे कि ज़ारा का है ना। ज़ारू ज़ारू ए ज़ारू इधर इधर ज़ारू, इसका ज़रूरत से ज़्यादा छोटा था, इसको 2 साल कम लेना पड़ता है साइज़, और उसको 2 साल बढ़ के लेना पड़ता है। तो गाइस जैसे कि ना अभी मोइस बहुत दानिश बकरा हो गया, ऑनलाइन लोगों को बात ही नहीं करने दे रहे, मैं क्या करूँ आज। तो गाइस ये भी तोड़ना। हाँ, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती हो देन डू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। टिंग टोंग बटन दबाओ, डिंग डोंग डिंग डोंग डिंग डोंग डिंग डोंग डिंग डोंग। चलो बाय, अल्लाह हाफिज़।